हेलो स्टूडेंट्स, आई शक्ति कुमार, लेक्चर केमिस्ट्री, प्रेजेंटली पोस्टेड एट गवर्नमेंट SRML मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल जम्मू. टुडे गोइंग टू स्टार्ट अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक दैट इज क्वांटम नंबर्स. इट्स एन टॉपिक फ्रॉम 11th क्लास केमिस्ट्री यूनिट सेकेंड दैट इज स्ट्रक्चर ऑफ एटम. Quantum numbers. So, there are a set of four quantum numbers which specify energy, size, shape, and orientation of an orbital. There are four quantum numbers. First one is principal quantum number denoted by N. Then second is azimuthal quantum number, which is denoted by small l. And the third is magnetic quantum number, which is denoted by small m. And finally, there is electron spin quantum number, which is represented by SRMS or S. First, principal quantum number. Principal quantum number identifies shell and it determines sizes and energy of the orbitals. First, it determines about the shell and then sizes and energy of the orbitals. And the shell's energy sequence of these shells is K, L, M, N, or 1, 2, 3, 4. And lowest energy is having the shell nearest to the nucleus. Jo shell nucleus ke paas hai, uski energy sabse kam. फिर जैसे जैसे आगे चलते जाते हैं, दूर चलते जाते हैं न्यूक्लियस से, वैसे इनकी एनर्जी बढ़ती जाती है. सो शेल फोर इज हैविंग द मोस्ट एनर्जी एंड शेल वन इज हैविंग द लीस्ट एनर्जी. द मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन एन प्रिंसिपल शेल इज गिवन बाय 2n². सो इफ वी राइट n number, shell number 1, 2, 3, 4, and then shell say K, L, M, N, then n square gives the orbitals, say n square means 1 square 1, 2 square that is 4, 3 square is 9, and 4 square is 16. It gives the number of orbitals in the particular shell. And 2n square gives the number of electrons in a particular shell. So, first shell can have only 2 electrons. Second shell can have 8 electrons. Third shell can have 18 electrons. And fourth shell can have 32 इलेक्ट्रॉन्स. तो n जो है ये है नंबर ऑफ शेल. अगर नंबर ऑफ शेल k है, वो 1 है, तो इसका मतलब वो k शेल है. तो उसमें ऑर्बिटल कितने रहेंगे? 1, ठीक है. और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एक ऑर्बिटल में कितने आते हैं? 2. ऐसे ही अगर n की वैल्यू 2 है तो शेल l है, तो इसका मतलब उसमें ऑर्बिटल्स कितने रहेंगे? 4. और 4 ऑर्बिटल्स मींस दे कैन अकोमोडेट 8 इलेक्ट्रॉन्स. एंड लाइकली एज वी गो, अगर शेल जो है नंबर उसका 4 है तो उसमें 16 ऑर्बिटल्स आएंगे और 32 इलेक्ट्रॉन्स आएंगे. ये था प्रिंसिपल क्वांटम नंबर. अब आगे चलते हैं एजीमुथल क्वांटम नंबर की ओर. Now the second is
azimuthal quantum number. It is denoted by small l. It is also known as orbital angular momentum. Orbital angular momentum or subsidiary quantum number. And it identifies the subshell. N क्या depict करता था? Shell. और L क्या depict करता है? Subshell. So, and it also determines the shape of the orbital. Orbital की shape कैसी है? And energy of the orbital. और orbital की energy कितनी है? And orbital's angular momentum of electrons. So, the number of orbitals in a subshell, number of orbitals in a shell, subshell kitne hai? 2L plus 1. The number of orbitals in a subshell equal to 2L plus 1. And for a given value of N, L can have value ranging from 0 to n minus 1 for n. L can have value 0 to n minus 1. That is, for a given value of n, the possible values of L are 0, 1, 2, 3 up to n minus 1. Let me explain this. Number of orbitals in a subshell equal to 2L plus 1. And for a given value of n, L equal to 0 to n minus 1. Now let's explain it. Let's take n, principal quantum number, then shell, then value of L, which is equal to 0 to n minus 1, then name of the subshell, and then number of orbitals. So, number of orbitals equal to 2L plus 1. When value of n is equal to 1, then shell is k, then value of L will be 0. Name of the subshell will be S, or we can write here 1S, subshell. Or isme number of orbitals kitne aaye? 1s subshell में number of orbital equal to 1. और 2 के लिए shell लिखेंगे हम L, और L की value आएगी 0 and 1. Name of the subshells क्या रहेगा यहाँ पे? 0 के लिए S subshell रहेगा, 2s लिखेंगे इसको, और 1 के लिए P subshell रहेगा और उसको लिखेंगे 2P. इसका मतलब यहां पे number of orbitals कितने आए? 2 orbitals. When n की value 2 है तो orbitals 2 है. अब n की value 3 है तो shell रहेगा M, और L की value आएगी 0, 1 and 2. तो यहां पे सबशेल्स आएंगे, 0 की जगह 3s सबशेल, 1 की जगह
3p सबशेल और 2 के सामने 3d सबशेल। तो यहां पे नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने आए, 3 ऑर्बिटल्स, एक s ऑर्बिटल, p ऑर्बिटल एंड d ऑर्बिटल्स। और अगर हम n की वैल्यू 4 लेते हैं तो यहां पे l की वैल्यू आएगी 0, 1 एंड 2 एंड 3। तो 0 होता है हमारा 4s सबशेल, 4p सबशेल, 4d सबशेल एंड 4f सबशेल। तो व्हेन n की वैल्यू 4 है तो हमारे पास 4 ऑर्बिटल्स आए। तो नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स इन ए सबशेल कितने होते हैं, 2l+1। ठीक है, तो यहां पे ऑर्बिटल जो है 1 आया, और जब n की वैल्यू 2 थी तो ऑर्बिटल्स कितने आएंगे, 2 आएंगे, और जब n की वैल्यू 3 है तो ऑर्बिटल्स कितने आएंगे, 3, और जब n की वैल्यू 4 है तो नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने आएंगे, 4। तो ये हमारे जो सब शेल्स हैं ये रिलेट करते हैं ऑर्बिटल्स से। और इन जनरल हम कह सकते हैं कि नंबर ऑफ सब शेल्स प्रेजेंट इन एनी प्रिंसिपल शेल इक्वल टू नंबर ऑफ प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। मतलब कहने का है कि जितना हमारा क्वांटम नंबर होगा उतने ही सब शेल्स रहेंगे। यहाँ पे क्वांटम नंबर n था तो सब शेल 1 आया, यहाँ पे क्वांटम नंबर 2 तो सब शेल्स कितने आए, 2, तो यहाँ पे क्वांटम नंबर 3 है तो सब शेल्स 3 आए, और जब क्वांटम नंबर नंबर ऑफ क्वांटम नंबर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर 4 है तो सब शेल्स भी हमारे कितने आए, 4। ईच वैल्यू ऑफ एल रिप्रेजेंट अ डिफरेंट सब शेल। हर वैल्यू जो है एल की वो एक डिफरेंट सब शेल को डिपिक्ट करती है। जैसे वैल्यू ऑफ एल अगर 0 होगी तो उसका मतलब वो एस सब शेल को डिपिक्ट करती है, अगर 1 है तो पी सब शेल, 2 है तो डी सब शेल, 3 है तो एफ सब शेल। एस क्या है, शार्प, पी है प्रिंसिपल, डी इज डिफ्यूज्ड एंड एफ इज फंडामेंटल। तो एनर्जी ऑफ सब शेल्स प्रेजेंट इन सेम प्रिंसिपल शेल आर ऑफ द ऑर्डर एस पी डी एफ। तो जैसे जैसे एस की पी से कम है, पी की डी से कम है और डी की एफ से कम है, ये एनर्जी जो है ऑर्डर है शेल्स का। नेक्स्ट इज मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, इट इज डिनोटेड बाय स्मॉल m। इट इज ऑल्सो नोन एज मैग्नेटिक ऑर्बिटल क्वांटम नंबर एंड इट गिव्स इंफॉर्मेशन अबाउट स्पेशियल ओरिएंटेशन ऑफ द ऑर्बिटल्स। मतलब स्पेस में ऑर्बिटल्स की क्या ओरिएंटेशन है ये उसके बारे में बताता है। और नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स इन ईच सब शेल दैट इज 2l+1 रहेंगे एक ऑर्बिटल में, एक सब शेल में ऑर्बिटल्स कितने रहेंगे, 2l+। सो नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स इन ईच सब शेल इक्वल टू 2l+1 दैट इज फॉर ईच वैल्यू ऑफ l। एक l की वैल्यू के लिए m की वैल्यू क्या होगी, -l -l -1 -l -2 0, और फिर वैसे ही पॉजिटिव वैल्यूज
ये हम आगे जाके आपको बताता हूँ. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सब शेल हमारा है एस, एस सब शेल, तो इसकी एल की वैल्यू यहाँ पे कितनी होती है, जीरो भी हमने ऊपर देखा, तो एम की वैल्यू भी क्या होगी यहाँ पे, जीरो, क्योंकि फॉर एल जो है, फॉर एल एल एम इक्वल टू टू एल प्लस वन, टू एल प्लस वन. तो जब ये जीरो है, जब ये जीरो है, एल जो जीरो है, तो एम की वैल्यू भी क्या होगी, जीरो. ठीक है, तो ओरिएंटेशन इसकी क्या रहेगी, वन, और नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने रहेंगे, वन. लेकिन अगर वैल्यू इसकी सबशेल पी है और एल की वैल्यू वन है, एल की वैल्यू जब वन है तो टू इंटू एल कितना हो गया, टू प्लस वन थ्री, अब नंबर आएगा थ्री, जब एल की वैल्यू कितनी है, वन है. तो यहाँ पे पी सबशेल की बात कर रहे हैं, तो पी में जो ओरिएंटेशन है वो है थ्री, थ्री ओरिएंटेशंस, पॉजिटिव, जीरो एंड नेगेटिव, इसमें ओरिएंटेशंस थ्री है, नंबर ऑफ ओरिएंटेशंस इन पी आर थ्री. ऐसे ही जब डी की बात करेंगे तो डी में एल की वैल्यू कितनी है, टू है, तो यहाँ पे टू इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर प्लस वन इक्वल टू फाइव. अब इस केस में ओरिएंटेशंस कितनी बनेंगी, फाइव, प्लस टू प्लस वन जीरो, माइनस वन माइनस टू, एंड नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स रहेंगे फाइव. ऐसे ही अगर हमारी एल की वैल्यू जो है वो थ्री है, प्लस वन करेंगे तो ये आएगा सेवन. तो यहाँ पे सब शेल एफ है, एल की वैल्यू कितनी है, थ्री है, तो ओरिएंटेशंस बनेंगी टोटल सेवन, और नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स भी कितने आएंगे, सेवन. नाउ द स्पिन क्वांटम नंबर, इलेक्ट्रॉन स्पिन क्वांटम नंबर, इट इज रिप्रेजेंटेड बाय एम स्मॉल एस, एंड इट रेफर्स द ओरिएंटेशन ऑफ द स्पिन ऑफ द इलेक्ट्रॉन. इट कैन हैव टू वैल्यूज, दैट इज पॉजिटिव हाफ और नेगेटिव हाफ, वेयर एज पॉजिटिव हाफ आइडेंटिफाइज क्लॉकवाइज एंड नेगेटिव हाफ आइडेंटिफाइज द एंटी क्लॉकवाइज स्पिन. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये हमारे पास है पॉजिटिव हाफ, तो एम एस क्या बताएगा, प्लस वन बाई टू, और दूसरा है नेगेटिव हाफ, तो एम एस क्या आएगा, माइनस वन बाई टू. तो जो पॉजिटिव हाफ है वो चलेगा क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज पॉजिटिव हाफ, मान लो ये चलता है ऐसे और ये चलता है ऐसे, एक डायरेक्शन में, ये पॉजिटिव मान लो, इसको नेगेटिव मान लो. तो ये स्पिन क्वांटम नंबर है विच आइडेंटिफाइज द स्पिन ऑफ द इलेक्ट्रॉन, कि इलेक्ट्रॉन जो है वो कैसे स्पिन करेगा.